हाय हेलो सांग नमस्कार जय जगन्नाथ आपण समस्त केमती अच्छा भावुँ आप समस्ते भल थे मैं चलि एक नुआ ब्लॉग को आपण मान स्वागत आपण समस्ते देखिपारे एवं मु दुबई अच्छी एवं चलिए एवं ड्यूटी स्टार्ट है मोर नाइट ड्यूटी एवं आम ड्यूटी जावा आम रूम देखिपे ये आम रूम 10 जन रोजु ए देखिपे मैंने कैंप बाहर पलि आमर यहाँ केत बड़ कैंप इंडियन तो माने कंपानी अच्छी 4टा कैंप अलरेडी अच्छी बस उठिया टाइम है आम जा बस बसिक चलतु दुबई टी हालचाल भी देखेबी दुबई नजर सेठी आम बंगाली मार्केट लगी से सबू जिनस मिलूँ फल धरिकी परिवार धरिकी सबकिछ मिलूँ देखिए दुबई सिटी बुर्ज खलीफा दिए बुर्ज खलीफा रास्ता देखिए मेन रोड देखिए सांग मैंने देखिपे मुझे ट्रेन को आस सारी ट्रेन टे चेकिंग करदे ट्रेन टा निहाती चेकिंग करा दरकार कहीं डे वाला कौन चलिए जाऊँगी तो कौन फॉल्ट अच्छी न अच्छी से इनफर्मेशन करा पड़ो आमर डेली चेकलिस्ट कराऊँगी आप चेकलिस्ट भी देखेबी ट्रेन चेक कर सारे एटा पुराना मॉडल ट्रेन फोटोनो MCT 2005 का है 10 टन का है 10 टन ट्रेन क्रेन शिक्षाटा भारी इजी भाई मैंने माने क्रेन चलवाटा इजी मेन हूँ तार झोल कंट्रोल माने ग्रुप झोल कंट्रोल कराटा हूँ मेन पॉइंट आउ गोटे मेन पॉइंट कंक्रीटिंग आम कलम कंक्रीट ढालिया ना से सब बड़ मेन पॉइंट कहीं उसको दे दो उसको बोलो शेखर का 7 मिनट काम करे तुम अपना 11 नंबर पे चला जाओ इधर आ जाओ सीधा 12 नंबर के पास में मोरी करू ट्रांसफर कर देगी आ जन को पटे देख पाते ये हो चेकलिस्ट डेली भरिया पड़ी सिना सब लिखा है मैंने सोमवार टू नहीं कि रविवार पर्यंत
ଆମର ରବାର ବି କାମ ହେଉଛି, ରବାର ବଟନ୍ ଦେଇଛି। ଏଥିରେ ଦୁଇଟା ଚେକ୍ ଲିଷ୍ଟ ଅଛି। ଏଥିରେ ମାନେ ଚେକ୍ ଲିଷ୍ଟରେ ପୁରା ଡିଟେଲରେ ଲେଖା ହେଇଛି କ୍ରେନ୍ ହୁକ୍, କ୍ରେନ୍ ବୁମ୍, ଟ୍ରଲି, ବ୍ରେକ୍, ଡ୍ରମ୍, ପୁରା ସବୁ ପ୍ରକାର ଲେଖା ହେଇଛି। ଦେଖନ୍ତୁ ଚେକ୍ ଲିଷ୍ଟର ପୁରା ଟୋଟାଲ ଫର୍ମୁଲା। ट्रॉली ब्रेक, सीलिंग ब्रेक, हैंड रिंग, सब कुछ माने टोटाल क्रेन रो। आज 14 तारीख एपटे भी गोटे अच्छी, एपटे भी क्रेन विषय सब फर्स्ट ब्रेक, सीलिंग ब्रेक, ट्रॉली ब्रेक आ गोटे अच्छी आमर रिगर मानकर चेकलिस्ट। दुबई बहुत स्ट्रिक्ट माने पूरा माने कौन आउ गोटे जिनस आपको देखेबी, देखिपे ये हूँ आंटी क्लोजर माने क्रेन टच हो पार आम 10 मीटर भितर ये टोटाल माने ब्रेक डाउन हो क्रेन ब्रेक लगी टोटाल ना राइट हम माने धर राइट रे क्रेन अच्छी तो टोटाल क्रेन ही राइट रे माने लेफ्ट नहीं पार कि राइट नहीं पार कहीं गोटे क्रेन जो अच्छी आम ट्रॉली अच्छी ना आम सेकेंड क्रेन ट्रॉली जब पाखे थी मो बुम जीवन आईटा आमर तो पुटेनर क्रेन एटा हूँ हुक डाउन मीटर, एटा हूँ ट्रॉली, एटा आमर लोड लिमिट। हाँ एटा आमर धर लिमिट पार है ट्रॉली रो आमर 16 मीटर, एटा आमर 25 मीटर बुमटा बेसी बड़ ना। एटा आमर हाफ मीटर, ये आमर केते टन उठे पार ऊपर लिखा है 4.2 टन 15 मीटर रे एति उठे पार। एटा आमर आंटी क्लोजर ये ना माने अन्य क्रेन एटा हूँ मो जोन 25 मीटर भितर एटा हूँ मो जोन। जदि अन्य क्रेन एटिक आसला तो ये ना शो कर राइट साइड आसला शो कर, लेफ्ट साइड आसला शो कर। एटिना भी देखा ट्रॉली 12.2 मीटर अच्छी, एटिना देखा 12.6 कहीं दुईटा सामान ना। यहाँ आम स्विंगटा ये अच्छे आम 76.1 रेडियस अच्छी देखिपे पूरा दुबई ये तो जस्ट राति है ये दुबई देखिपे टाइम है दुबई 6:17। ये ना काम हो न हो हुक डाउन हो रहा क्रेन लोड चार्ट। क्रेन मॉडल नंबर MCT 2005 205 10 टन रो एसी भी लगी ये ना माने दुबई माने एमती ना कौ क्रेन एसी ना कौ एसी माने भंगा रोजगार जहाँ भी होता है एसीटा नहीं दरकार कहीं जो बार गरम हो तो एसी ना हेनी। देखो आपन को बाहली पटर दृश्य एवं टोटाल 18टा क्रेन लगी। आमर मु जो क्रेन चलाऊँगी ए टोटाल चलचे बेस मैंने ठिया पड़ी माने टोर स्टार्ट है किसी भी ये जंपम लगी जाए। आउ सांग मैंने आमर ओडिया भाई मैंने सब दुबई अच्छा बहुत लोग भी अच्छा आपण मैंने दुबई किए सब क्रेन चलाऊँ किए कौन चलाऊँ किए कौ कम कर मत कमेंट मध्यम जानवे। एवं तो आम 6:30 है भी
ଏବେ କାମ ଷ୍ଟାର୍ଟ ଟୋଟାଲ ବିଲକୁଲ ବି ହେଇନି। ଆଉ ଲାଇକ୍ ସେୟାର ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରିବାକୁ କେବେ ବି ଭୁଲିବେନି। ଟିକେ ସପୋର୍ଟ କରନ୍ତୁ। ରହୁଛି, ବାଏ ବାଏ, ଦେଖା ହବା ନେକ୍ସଟ ଭିଡ଼ିଓରେ।